स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। तो आज हम आए थे नदी पे घूमने। तो आज हम आपको दिखाएंगे कि नदी का कैसा सीन है। आप इधर भी देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से नदी बह रही है। अभी काफी कम पानी है, लेकिन जब अधिक बरसात होती है तो इसमें काफी ज्यादा पानी आ जाता है और पुल के ऊपर से इतना पानी निकल जाता है। तो देख सकते हो आप भी नदी का सीन कितना अच्छा है। दिखाओ